नीलकंठ और चिड़िया। एक बार एक नीलकंठ पक्षी रोज तालाब के किनारे बैठता और खुद को सबसे सुंदर समझता। वह दूसरों का मजाक उड़ाता, खासकर एक साधारण सी चिड़िया का। एक दिन भारी बारिश आई और पेड़ गिरने लगे। नीलकंठ डरकर उड़ नहीं पाया, लेकिन वह छोटी चिड़िया उड़कर बच गई। अगले दिन नीलकंठ ने महसूस किया कि सिर्फ सुंदरता नहीं, चपलता और समझदारी भी जरूरी है। सीख: घमंड नहीं करना चाहिए। हर किसी में कोई ना कोई खासियत होती है।